सो हेलो दोस्तों, मेरे पास है एक पत्थर। इसको मैं एक एक्सपेरिमेंट के लिए यूज़ करने वाला हूँ। मेरे यहाँ पे हर रोज़ एक कौवा आता है और वो कौवा इस पत्थर को लेके आया था। तो मैंने एक और बॉल बनाई है सेम टू सेम इसके जैसी। तो देखते हैं ये कौवा इसको लेता है कि नहीं लेता है। मैंने इसको जाली के पास रख दिया है। देखिए दोस्तों, ये उसको उठाएगा कि नहीं उठाएगा ये तो आपको आगे पता चलेगा। ठीक है, थोड़े टाइम तक ये वेट करता है और इसकी पूरी नज़र उस पत्थर के ऊपर है जो मेरे हाथ में है। तो मैं सोच रहा हूँ कि इस पत्थर को भी यहाँ पर रख देता हूँ अब। ये देखिए, मैं पहले इसको थोड़ा सा दिखा रहा था कि पत्थर मेरे हाथ में ही है। इसकी नज़र बिल्कुल इस पत्थर के ऊपर ही है। तो ठीक है, मैं इस पत्थर को यहाँ पर रखा जैसे ही मैंने इसको, ये देखिए दोस्तों, इसने उस नकली बॉल को नहीं उठाया और सीधा उसने ये ओरिजिनल बॉल को उठा लिया। तो दोस्तों आप समझ सकते हैं कि कौवा कितना ज़्यादा इंटेलिजेंट होता है। और ये देखिए, बस इसको उठा लिया इसने और अब ये लेके चला जाएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।